एक बड़ा तोता पटरी पर मिर्ची का पेड़ लगाता है और फिर उसे हर रोज पानी डालता है। पेड़ बड़ा हो जाता है, बहुत सारे मिर्ची लगाते हैं। तोता मिर्ची खाता है। एक दिन तोता मिर्ची बेचने जंगल जाता है। तभी एक भयानक सांप आता है और पेड़ से लिपट जाता है और पेड़ को नीचे पटक देता है। जब तोता वापस आता है तो टूटे पेड़ को देखकर उदास हो जाता है। तभी पुलिस आकर सांप को पकड़ लेती है। तोता देखता है कि टूटे हुए पेड़ से एक नया पौधा उगाया है, लेकिन तोता रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं